विशाल तुम भी एक अमरख खाकर देखो। अच्छा ठीक है मीना, अभी खाता हूँ, बस 1 मिनट रुको। चलो यार, अब मीना इतना कह रही है तो एक खा लेता हूँ। वाह, ये तो सच में बहुत स्वादिष्ट है। तो अब मैं इन सभी अमरख को इकट्ठा कर लेती हूँ। तो अमरख तो इकट्ठा हो गए हैं, अब चलो थोड़े अमरख पीकू को खिलाती हूँ। आज सभी अमरख खाते हैं। अरे वाह, ये सारे अमरख कैसे खा रहे हैं? अरे मीना, यहाँ पर कुछ लगा नहीं है, तो चलो मैं अब लकड़ी का कुछ बनाकर यहाँ पर लगाता हूँ। तो सबसे पहले इस लकड़ी को अच्छे से काट लेता हूँ। वाह, ये तो कट चुका। अब मैं इसको अच्छे से छील लेता हूँ। तो यार लकड़ी तो